दोस्तों, अक्सर लोग एलर्जी से परेशान होते हैं। फिर चाहे वो नाक से पानी आना हो, छींके आना हो, स्किन पर रेड रैशेज हो या फिर आंखों में जलन हो। ऐसे केसेस में डॉक्टर्स अक्सर एक मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं और वो है फेक्सोफेनाडिन टैबलेट। मार्केट में है एलेग्रा के नाम से बहुत ही फेमस है। यह एक एंटी हिस्टामाइन ड्रग है। सिंपल शब्दों में जब बॉडी में एलर्जी होती है तो एक हिस्टामाइन नाम का केमिकल रिलीज होता है। यही हिस्टामाइन ईचिंग, स्नीजिंग और वाटरी नोज के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब देखिए इसके फायदे क्या क्या होते हैं। पहला, सीजनल एलर्जीज में यूजफुल होता है। दूसरा, स्किन एलर्जी या हाइव्स में इफेक्टिव होता है। तीसरा, ये नॉन ड्राउजी होती है। दोस्तों, इसका यूज कभी भी बिना अपने डॉक्टर की एडवाइस के ना करें। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।